गुनहगारों को रमजान अल मुबारक का आखिरी जुम्मा नसीब हुआ यकीन ये बहुत हसीन और बहुत नफीस लमहत है मुबारक का जुम्मा भी है और आखिरी जुमा भी है पता नहीं अगला साल रमजान अल मुबारक किसको नसीब होता है किसको नहीं होता कौन कहाँ होगा कौन नहीं होगा आज हम यहाँ पर एक साथ बैठे हैं अगले साल पता नहीं कितना बंदे हमसे जुदा हो जाएंगे कोई नहीं पता तो यह रब तला का बहुत बड़ा एहसान है और शुक्र अज़ीम है उसका कि उसने हम जैसे गुनहगारों को आखिरी लमहत मुबारक के मस्जिद में गुजारने की तोहफ़ी कदा फरमाई है रबला कुरान मजीद में वैसे भी इर्शाद फरमाते कि अया मम्मातु गिनती के दिन मतलब गिने चुने दिन ये जब से होश संभाली है मुबारक के रोज़े रखे लेकिन ये रमज़ान जितना जल्दी में गुजरा अकबर कोई पता नहीं चला या ये था कि मुबारक का चांद नज़र आने लगा है अब यह है कि मुबारक का महीना ख़त्म भी हो गया और अफसोस की बात है कि हम जैसे मुबारक से पहले थे अब भी वैसे ही है। कोई नहीं बदले ना गुनाहों की आदत छूटी ना ही हमारे दिल बदले ना ही हम पांच वक़्त के नमाजी हो सके ना ही हम कार्य क़ुरान हो सके ना ही हम अपने रब को राज़ी कर सके ना उसके रसूल को राज़ी कर सके जैसे मुबारक से पहले हमारे हमसाए हमसे परेशान थे आज भी वैसे ही हैं जैसे हम रमज़ान से पहले लोगों को परेशान करते थे अब भी वैसे ही हैं जैसे रमज़ान से पहले हम बेनमाज़ी थे अब भी वैसे ही हैं बड़ा रोना आया इस माहौल को देख कर यकम रमज़ान का जब चाँद नज़र आया यकम रमज़ान मस्जिद अंदर बाहर ऊपर नीचे सब भरी हुई थी लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे रमज़ान गुज़रता गया साथ साथ नमाज़ भी कम होते गए अब ये बात भी सोच सोच कर रोना आ रहा है कि रमज़ान मुबारक के बाद ये भी नज़र नहीं आएंगे तो इस बात का जो मतलब समझ आता वो ये है कि हमारे ऊपर सिर्फ़ नमाज रमजान में फ़र्ज की गई है शायद या जैसे हम मुबारक में हालत रोज़ा में रब तला से डरते हैं या रमज़ान में भी तो वही रब होता है गैर रमज़ान में भी वैसे ही डरना चाहिए अलबतः ये है कि मुबारक में एक नेकी का सवाब बढ़ जाता है फ़र्ज़ नमाज़ का सवाब सत्तर नमाजों के बराबर हो जाता है बाक़ी रब ताला जैसे रमज़ान में हमें देख रहा होता है वैसे गैर रमज़ान में भी वो रब हमें देख रहा होता है जैसे मुबारक में हमारे ऊपर नमाज फ़र्ज है वैसे गैर रमज़ान में भी फ़र्ज़ है अज़ीज़ा नखिरी लम्हात है बयान में नहीं आ रहे कोई लफ्ज़ नहीं मिल रहे कि आपके सामने दिल की कैफियत रख सके के, दिल पे इस वक्त क्या गुज़र रही है कि वो शहरी इफ्तारी के दस्तरखान सजते थे वो शहरी इफ्तारी थी वो एक रौनक थी वो सुबह के वक़्त उठाया जाता था वो मगरिब के वक़्त एक ख़ास आवाज़ लगाई जाती थी कि जिन लोगों ने अपने रब के लिए सारा दिन भूख काटी अब खाने पीने का वक़्त आ गया वो जिन्होंने रब की रज़ा के लिए सुबह से लेकर शाम तक भूख काटी सब कुछ होने के बावजूद भी मोहब्बत की मिसाल कायम की अपने ईमान की निशानी दी मोहब्बत के निशानी दी अब वो लम्हात, वो घड़ियां हमसे जुदा हो रही हैं जिन घड़ियों में रब को राजी करने के चांस बहुत ज़्यादा थे वो घड़ियाँ हमसे जुदा, हम जुदा हो रही हैं वो घड़ियाँ हमसे जुदा हो रही हैं, जिसमें रब ताला एक नेकी का बदला सत्तर नेकियों के बराबर अता फरमा आज हमसे रमज़ान जुदा हो रहा है, आखिरी लम्हा है पता नहीं फिर कौन कहाँ चला जाए कौन कहाँ चला जाए कोई नहीं पता